बैटरी किस तरह से आगे पीछे हो रहा है। तो हेलो गाइस, मैं छोटू बैक पैन खजूली से और ये है मेरे पास ईवी स्कूटी यानी इलेक्ट्रिक स्कूटी है। और इलेक्ट्रिक स्कूटी में देखते हैं कंपनी जो है ना, कभी 4 बैटरी देता है, कभी 5 बैटरी देता है, कभी 6 बैटरी देता है। बट बैटरी ज्यादा देने का रीजन है कि माइलेज ज्यादा, यानी कि माइलेज में आपको बूस्टिंग देखने को मिलेगा। बट इस ईवी स्कूटी के अंदर जो कंपनी 5 बैटरी दिया, जबकि इसके अंदर जो है 6 बैटरी का इंस्टॉल होगा। और 5 बैटरी का लगाए, फिर 6 बैटरी का लगाए, या फिर 4 बैटरी का लगाए। लेकिन जो इस बैटरी का जो एक प्रॉब्लम है ईवी स्कूटी के अंदर, वो सर का दर्द निकाल देता है। इतना बैटरी साउंड करता है, इतना साउंड करता है, क्या ही आप लोग को बताएं। और इस साउंड को लेकर मुझे काफी भाई लोगों ने कमेंट किया कि भाई बैटरी काफी ज्यादा झरझर कर रहा है, बैटरी से काफी नॉइज आ रहा है। ईवी स्कूटी के अंदर आप देखा तो कहीं से भी बॉडी से साउंड नहीं आएगा, लेकिन बैटरी के लेकर जैसे ही ब्रेकर पे जाइए, फिर सड़क पे कहीं गड्ढा वहां पर जाएगा तो खटाक खटाक का पीछे से साउंड आते रहते हैं। और साउंड के लेकर कस्टमर होते रहते हैं काफी ज्यादा डेडिकेट। तो अभी ईवी स्कूटी के अंदर बैटरी का साउंड बिल्कुल 110% रिमूव करके आप लोग को दिखाएंगे। बस आप लोग को कुछ सिंपल पैटर्न का फॉलो करना है। तो आप लोग वीडियो में अंत तक मेरे चैनल पर नहीं है तो भाई को सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो को अपने ईवी वाले दोस्त के साथ जरूर से शेयर कर दीजिएगा। चलिए फटाफट से सबसे फर्स्ट इस ईवी स्कूटी का सीट ओपन करते हैं, और साथ ही इसका फ्रंट से जो फाइबर कॉल्ड असेंबल है इसको ओपन करते हैं। उसके जस्ट बाद बैटरी किस तरह से साउंड कर रहा है और इस साउंड को कैसे रिमूव करना है डिटेल में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक लगातार सीट लगाते हैं, इसको हम ओपन कर ले। और काफी ज्यादा यहाँ पे धूल मिट्टी जमा है, इसको हम भाई वॉश कर नहीं सकते हैं। नॉर्मल हम एयर की मदद से यहाँ से डस्ट काम आसानी हो की मदद से हम इसको क्लीन कर दे, ताकि काम करने में कोई प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि धूल मिट्टी काफ़ी जमा था। फ्रंट से फाइबर असेंबल को ओपन करते हैं। कंपनी को ये बैटरी का जो सेटिंग है ना, वो अच्छा से सेफ देना चाहिए, ताकि बैटरी साउंड ना करे। तो बैटरी झरझर फरफर का साउंड आते रहता है, और साउंड को लेकर काफ़ी होते रहता है भाई बोर्डिंग फील। यहाँ पे देखिए बैटरी का तो जुगाड़ तो किया है, लेकिन फिर भी ये साउंड जो है बैटरी से आ रहा है। यही बैटरी किस तरह से आगे पीछे हो रहा है, यही झरझर का काफ़ी साउंड आते हैं। फटाफट से इसको करते हैं, खोल के निकाल लेते हैं यहाँ से बाहर। ऐसे ईवी स्कूटर जिसके अंदर 4 बैटरी मिलता है, बहुत ऐसे ईवी स्कूटर है जिसके अंदर 5 बैटरी मिलती है। फिलहाल इसके अंदर तो 5 बैटरी है। बैटरी एक दूसरे टच करते करते यहाँ पे घिस रहा है, यही बैटरी जो है काफ़ी ज़्यादा करते रहता है साउंड। तो अभी चलिए फटाफट क्या कहते हैं, बैटरी को खोल के निकालते हैं बाहर। बैटरी जो एक दूसरे से सीरीज किया हुआ है उसको हम खोल के निकालते हैं बाहर। ये आ गया हम देखिए 5 का 5 बैटरी खुल के आ गया हमारा बाहर। के ऊपर हमने यहाँ देखिए काउंटिंग कर लिया है। बैटरी को कब आगे पीछे करना है, तो वो आपको 8 से 9 महीना नया स्कूटी को आप ड्राइव कर लेता है, उसके बाद बैटरी को आगे पीछे होगा वो सर्विस टाइम। बट अभी इस ईवी स्कूटी का ऑलमोस्ट हम बात करें 3 से 4 मंथ हुआ है, तो अभी बैटरी के आगे पीछे नहीं करना है, इसलिए हम बैटरी के ऊपर काउंट कर लिए हैं। आप लोग सोच रहे हैं ये लिथियम बैटरी होगा, तो जी नहीं भाई, ये लिथियम बैटरी नहीं है, बिल्कुल ये सूखा ड्राई है। लेकिन उसके साथ साथ देखिए बैटरी जो लगा है ना, लीड एसिड बैटरी है। तो ये सूखा ड्राई लेकिन लीड एसिड है। लिथियम अलग आता है, लीड एसिड बैटरी का अलग आता है। लीड एसिड एंड लिथियम दोनों बैटरी में क्या डिफरेंट है, यह आपको जानना है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और पेज पर नए तो फॉलो कर लीजिए। बहुत जल्द ईवी स्कूटी के रिलेटिव आपको ढेर सारे नॉलेजेबल कंटेंट देखने को मिलेगा। अभी बैटरी का जो साउंड का प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को जड़ से खत्म करना है, क्योंकि भाई और एक तो कंपनी का यहाँ पे देखिए डब्बे जैसा इसके अंदर भाई चादरा दे, इस चादरा के अंदर कुछ भी सपोर्ट ही नहीं लग रहा, बिल्कुल पतला सा चादरा का भाई इसका डब्बी बना के दे दिया है ईवी स्कूटी के अंदर। उसमें भी यहाँ पे रस्ट जंग लगना स्टार्ट हो गया। सिर्फ 3 मंथ में ये हालत हो गया कि रस्ट जंग लगना स्टार्ट हो गया। कुछ इस तरह का आपको फॉर्म लेना है, बट इस फॉर्म, ये तो फॉर्म है काफ़ी मोटा है, इसको हमने क्या किया बीच से कटिंग करके छोटा छोटा टुकड़ा बना लिया। दो पार्ट में इसको कट किया है, आप देख लीजिए। आपको क्या करना है, सेम साइज में इसको कट करना है। देखिए सेम साइज में कट करने के बाद इसको करना है, इसके नीचे वाले एरिया में कुछ इस तरह से आपको सेटिंग करना है। देखिए ये फॉर्म हमारा परफेक्ट आ गया। फॉर्म पे थोड़ा बहुत जंप करेगा, तो जिससे खट खट का जो बैटरी का काफ़ी ज़्यादा पीछे से साउंड आते रहता था, वो साउंड देखने को नहीं मिलेगा। और एक फॉर्म ये रहा हमारा, एक फॉर्म हम यहाँ पर डालेंगे, ऊपर के एरिया में डालेंगे एक फॉर्म। बट पहले चलिए नीचे वाले एरिया में हम बैटरी को सेटिंग कर लेते हैं। नीचे में 3 बैटरी का आएगा डाउन साइड में, और 2 बैटरी अप साइड में आएगा। क्योंकि इस कंपनी से मैं यही कहना चाहता हूँ कि भाई इसका जो बैटरी बॉक्स आप लोग बनाते हैं, तो थोड़ा इसका जो मेटल का जो चादरा का बिल्ड क्वालिटी है, ये थोड़ा अच्छा दीजिए भाई। अच्छा कंपनी का चादरा यूज कीजिए, और थोड़ा इसका लेंथ जो है थोड़ा मोटा कीजिए, क्योंकि काफ़ी पतला है, इसके अंदर कुछ भी नहीं लग रहा भाई, जैसे लग रहा है डब्बी है। इस तरह का आपको सीट कवर का रेक्सिंग लेना है। देखिए
सीट कवर का रेक्सिंग लेने का 2 बैटरी किधर आ गया, ये हमारा आ गया 3 बैटरी। तो तीनों बैटरी के अंदर एक काम करना है, ये जो है बीच वाला बैटरी, इसके ऊपर आपको थोड़ा रेक्सिंग यहाँ पे ऐड कर देना है, ताकि बीच वाले में हमने थोड़ा रेक्सिंग यहाँ पर डाल दिया ताकि दोनों एक दूसरे से बैटरी अटैच रहेगा, तो बैटरी घिंचेगा नहीं। जस्ट बाद आपको कुछ इस तरह से कार्टून टेप लेना है और कार्टून टेप लेकर इस सभी बैटरी को आपको एक एक करके टेपिंग करके अच्छा से ऐड कर देना है। अभी हम तीनों बैटरी को हम ऐड करके अटैच कर दिए। अब देखिए बैटरी बिल्कुल भी आगे पीछे नहीं हो रहा है, बैटरी बिल्कुल भी साउंड भी नहीं करेगा। वाले बैटरी को तो हमने जुगाड़ कर दिया। अब ये आ गया हमारा अप साइड का बैटरी। तो अप साइड में 2 बैटरी है, तो फिर से यहाँ पे आपको ये सीट कवर का रेक्सिंग है, इसी रेक्सिंग को काट के आपको थोड़ा यहाँ पर डालना पड़ेगा। बीच में जो है जो भी गैप रहेगा ना, रेक्सिंग डाल देंगे तो गैप जो है इसका मेंटेन हो जाएगा। अब हम देख सकते दूसरा मेथड हमारा ये आ गया। अब यहाँ पे भी अच्छा से आपको दोनों बैटरी को एक जगह करके अच्छा से टेपिंग कर देना है। टेपिंग दोनों को दबा के अच्छा से टेपिंग करना है। तो भाई ये सब जुगाड़ कंपनी को करके देना चाहिए, तो साउंड ना है। जैसे मन हुआ वैसे टेंट करके दे दिया, बाद में कस्टमर अपना झेलते रहे। कंपनी का क्या है भाई, जैसे मन हुआ वैसे टेंट करके दे दिए, कस्टमर बाद में अपना झेलेगा। एक बार बिकने के बाद तो दोबारा वो रिटर्न नहीं करेगा, नहीं वो रिटर्न लेगा। अब तो कस्टमर को झेलना ही पड़ेगा। वैसे वही हुसीन हो रहा था, कस्टमर तो झेल रहा था भाई, साउंड से आ रहा था डेडिकेट। 3 बैटरी तो हमने यहाँ पे क्या किया, डाउन साइड में सेटिंग कर दिया। थोड़ा इसका हाइट बढ़ गया, बट फोम डालते हैं तो भाई उतना मोटा भी नहीं डालिएगा। यहाँ पे हमने ये जो पतला वाला फोम है इसको कट करके डाला, क्योंकि फोम तो काफी मोटा देख रहे हैं। इसके अंदर 3 लेयर था, तो 1 लेयर हम बाहर निकाल दिया। अगर आपके मार्केट में सिंगल लेयर का फोम मिल रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं, सिंगल लेयर मिल जाएगा तो काफी बेस्ट है। बट यहाँ पे थर्मोकोल वाला आपको कोयला वाला नहीं डालना है, तो थर्मोकोल गल जाएगा। इस तरह का आपको फोम डालना है। तो गाइस अब यहाँ बात करते हैं, डाउन साइड में हमने सेटिंग कर लिया। अब बात कर ले अप साइड में सेटिंग करना है। तो अप साइड में फिर से हम क्या करते हैं, एक फोम यहाँ पर डाल रहे हैं। फोम हम एक यहाँ पर डाल दिए अप साइड में। अब यहाँ पे अप साइड में आपको 2 बैटरी यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो बैटरी की इसके अंदर और आ जाएगा, लेकिन भाई यहाँ पे क्या करें, 6 बैटरी कर, आप देखे थे इससे पिछले वीडियो में 6 बैटरी के, तो भाई इसका माइलेज ही डाउन जा रहा था। इसलिए हम यहाँ पे 6 बैटरी नहीं किया, 5 बैटरी की। अगर 6 बैटरी कर देते हैं, चार्जर जब कंपनी दे रहा है 72 वोल्ट का, एक बैटरी का 12 वोल्ट का, अब इसके अंदर लगा है 5 बैटरी की, तो 12 पंजे 60 वोल्ट हुआ। 6 बैटरी करेंगे तो 12 6 72 वोल्ट हो गया। कंपनी भी चार्जिंग दिया है 72 वोल्ट का, लेकिन 6 बैटरी करते हैं फुल चार्ज हो जाता है, लेकिन जो माइलेज बढ़ना चाहिए माइलेज बढ़ नहीं रहा है। इसलिए हमने इसका एक बैटरी खोल के सेट कर दिया है। अब उसके जस्ट बाद यहाँ पे जो गैपिंग है, गैपिंग में आप चाहे तो यहाँ पे कोई फोम का कटिंग करके डालिए, या नहीं तो ये देखिए, इससे पहले यहाँ पे बाइक का ये टायर है, टायर को हमने कट करके यहाँ पे बना रखे हैं। अब टायर का ये कटिंग जो है इसको यहाँ पे डाल देते हैं, ताकि परफेक्ट बैठ जाए। देखिए परफेक्ट बैठ गया। बैटरी जो है बिल्कुल भी आगे पीछे ना, बैटरी मुझे नहीं लग रहा है कि अब कभी साउंड करेगा खटखुट झरझुर का। हमारा बैटरी का क्लैंप के अंदर देखिए एक हॉल हमने एक्स्ट्रा यहाँ पे करवा रखा है। इसमें बोल्ट टाइट नहीं होगा, लेकिन एक हॉल करा दिए हैं ताकि ये जो है ना यहाँ पे क्लैंप परफेक्ट शेप में हमारा आ जाए। तो देखिए हम बैटरी को फाइनल टाइट कर दिया। अब देखिए बैटरी बिल्कुल भी हमारा आगे हो रहा है ना पीछे हो रहा है। झरझुर का जो बैटरी के अंदर साउंड था, वो साउंड जो है हमारा 100% रिमूव हो गया। तो अगर आप लोग की ईवी स्कूटी के अंदर बैटरी कुछ इस तरह झरझुर का साउंड आ रहा है, उस टाइम आप इस तरह से फोम नीचे में डालिए, बट फोम थोड़ा मोटा नहीं डालिएगा। अभी मैं बता रहा हूँ, फोम थोड़ा पतला डालिएगा। उसके जस्ट बाद ऊपर से इस तरह जुगाड़ करना है, साइड में थोड़ा थोड़ा आपको फोम को कटिंग करके डाल दें, ताकि बैटरी आगे पीछे ना हो। बैटरी परफेक्ट शेप में हमारा टाइट हो गया। यहाँ पे थोड़ा ट्यूब का कटिंग करके डाल दिए, क्योंकि थोड़ा बैटरी वाइब्रेट भी करेगा तो बैटरी यहाँ से नहीं खींचेगा। सेकंड मेथड, आगे की एरिया में हमने यहाँ पे थोड़ा ट्यूब कटिंग करके डाले हैं, बैटरी के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं आना चाहिए। अपर साइड में देखिए, अपर साइड में यहाँ पे थोड़ा ट्यूब कटिंग करके डाल के बोल्ट को हमने परफेक्ट टाइट किया है। डाउन साइड में ट्यूब को कटिंग करके यहाँ पे थोड़ा डाल देता है, क्योंकि बैटरी के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं आना चाहिए। अब यहाँ पे देखो बैटरी ना आगे हो रहा है ना ही पीछे हो रहा है, बैटरी में बिल्कुल भी कोई भी साउंड नहीं आएगा। बैटरी हमारा परफेक्ट शेप में दब गया है। और इस प्लेट में कंपनी तो आगे में हॉल नहीं देता, लेकिन इसके अंदर हम हॉल क्यों करवाए वो भी आपको दिखा रहे हैं। देखिए बैटरी का जो अप साइड में जो प्लेट जो लगा था, यहाँ पे हमने हॉल इसलिए करवाए, ऊपर से प्लेट फंसाने के बाद यहाँ पे हमने एक 10 mm का बोल्ट अंदर से यहाँ से टाइट कर दिया है,
ताकि क्या होगा, अगर बोल्ट टाइट नहीं किए रहते तो प्लेट आगे बढ़ जाता तो फिर बैटरी प्रॉपर दबता नहीं। इसलिए हम क्या किए, यहाँ पे बोल्ट को अच्छा से टाइट कर दिए हैं ताकि ये प्लेट आगे, ये वाला प्लेट जो सपोर्ट का, ये बाहर ना निकले, जिसे दबा रहे। और देखिए नीचे में भाई, ये क्या बताए कंपनी को, बिल्कुल ये जो चादरा का बिल्ड क्वालिटी है वो थर्ड क्लास का क्वालिटी है। कभी भी ये टूट के बैटरी नीचे आ सकता है, बट इतना आसानी से टूटने वाला है नहीं। और नीचे में देख रहे हैं काफी कीचड़ उचड़ जमा है। तो अब आपको सर्विस का वीडियो चाहिए तो फटाफट से कमेंट कर दीजिए, और चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सर्विस में क्या क्या काम होने वाला है। भाई लोग बैटरी के साउंड से परेशान थे, फटाफट से कमेंट कीजिए। और साउंड को नॉर्मल आप कुछ इस तरह से रिमूव कर सकते हैं। अपने घर पर भी ये ट्रिक यूज कर सकते हैं, या फिर आप नियर सर्विस सेंटर विजिट करके भी इस तरह से आप फोम डलवाइए, बैटरी का साउंड हमेशा के लिए सॉर्ट आउट हो जाएगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।